दोस्तों एक सीलिंग फैन आया है, इसमें दोस्तों सब कुछ चेंज करने के बाद देख लीजिए बेरिंग भी हम चेंज कर दिए। उसके बाद इसका कैपेसिटर भी ओके है, इसके बाद इसका कॉइल भी दोस्तों ओके है, फिर भी ये आवाज़ कर रहा है। ऐसे नॉर्मल हम जब हाथ से घुमाएंगे तो आवाज़ नहीं करेगा, इसे हाथ से घुमाएंगे तो आवाज़ नहीं करेगा। देख सकते हैं माइक भी यहाँ पर लगा है, कोई आवाज़ नहीं है। और जैसे ही इसमें हम सप्लाई देते हैं तो हमारा फ़ैन आवाज़ करता है बहुत ज़्यादा। चलिए आपको दिखाता हूँ पहले। अच्छा कोइल भी तो आपको चेक करके दिखा दूँगा, इसमें कोइल में कोई दिक्कत नहीं है, ना बॉडी शॉर्ट है ना कुछ है, बिल्कुल ओके है। इसको हम पहले फटाफट सप्लाई देकर आपको चेक कराता हूँ इसमें आवाज़ किस तरह से आ रहा है, एक किस तरह का प्रॉब्लम है आपको बताऊँगा। ये बहुत काम आता है दोस्तों, जो नए इलेक्ट्रिशियन है उसके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो होने वाला है, तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। चलिए देखिए इसको हम लगाते हैं डायरेक्ट सप्लाई पे। देख लीजिए किस तरह आवाज़ कर रहा है, माइक लगा के दिखाता हूँ आपको, देख लीजिए। और जैसे हम इसको बंद करेंगे इसका आवाज़ नहीं रहेगा, देख लीजिए कोई आवाज़ नहीं है। जब हम सप्लाई देते हैं दोस्तों उसी टाइम आवाज़ करता है, और जब सप्लाई हम नहीं देते उस टाइम आवाज़ नहीं करता। देख लीजिए हम सप्लाई दिए आवाज़ कर रहा है, जब हमारा फैन पे मैग्नेट बनता है तभी आवाज़ करता है दोस्तों हमारा फैन, बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। जैसे हम इसमें लाइट करते हैं उस समय आवाज़ जैसा भी नहीं है, हल्का भी नहीं है, एकदम पूरा स्मूथ तरीके से चल रहा है। तो चलिए आपको इसमें दिखाता हूँ आपको किसमें क्या प्रॉब्लम है, तो वीडियो में तक बने रहना। जब खोल के दोस्तों इसका जितना भी कोयल का टेस्टिंग वेस्टिंग सब दिखाएंगे, कहीं पे इसका यदि बॉडी शॉर्ट रहेगा दोस्तों तो आपको वीडियो में ज़रूर दिख जाएगा। चलिए आपको दिखाता हूँ पहले एक करके। इसका हम पहले कैपेसिटर को अलग करेंगे, वीडियो थोड़ा पास कैमरा, सब कोयल को हम अलग कर लेंगे। देख लीजिए हमारा 4 गो कोयल है, 2 गो हरा है, 2 गो ब्लू है। इस पर हम सीरीज बोर्ड से चेक करेंगे, इसमें कहीं बॉडी शॉर्ट रहेगा दोस्तों तो उस तरह से आवाज़ करता है, लेकिन इसमें बॉडी शॉर्ट नहीं है, ना बेरिंग ख़राब है दोस्तों, ना इसका जो हमारा साफ्ट है साफ्ट भी कटा हुआ नहीं है, बिल्कुल साफ्ट ओके है। देख लीजिए हमारा सीरीज बल्ब वहाँ पर जल रहा है, ये देख लीजिए जल रहा है। ऐसा बॉडी शॉर्ट भी नहीं, देख लीजिए बॉडी शॉर्ट दिखाओ, बॉडी शॉर्ट भी नहीं है, सभी पास करके दिखाओ। उसके बाद हमारा ये स्टार्टिंग दोस्तों है, हमारा हरा कलर का दोस्तों वायर स्टार्टिंग है, अब ब्लू कलर का रनिंग है, कहीं पे भी कोई दिक्कत नहीं है इसमें। और इसका कैपेसिटर बिल्कुल ओके, क्योंकि कैपेसिटर से कोई मतलब नहीं है, इसका साउंड आता है तो फैन के अंदर प्रॉब्लम है। उसको हम खोल के आपको चेक कराऊंगा कहाँ पे इसका फॉल्ट है। बहुत कम आता है दोस्तों, अगर 100 गो फैन आप रिपेयर करते हैं तो भूले चुके एगो फैन आपका इस तरह का प्रॉब्लम है आ जाता है। इसीलिए इसमें आपको वीडियो बना के बताने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। इसका जितना भी नट है हम खोल लेंगे पहले फटाफट, उसके बाद आपको इसका सॉल्यूशन भी बताऊंगा, इसको किस तरह से रिपेयर कर सकते हैं आप। तो हम बाहर कर लेंगे इसका, देख लीजिए इसको हम खोल लिए। देख लीजिए हमारा इसका बेरिंग भी नया वाला लगा है दोस्तों, और बिल्कुल कोई लोग के है, कोई को मतलब इसका लीड टूट गया था, इसका रिपेयरिंग हो गया है, पहले किया गया था, ये बाद में मेरे पास आया है। ये हमारा पुराना वाला बेरिंग है, देख लीजिए इस तरह से घुमाएंगे तो कोई मतलब साउंड नहीं है। तो इसका साउंड कहाँ से आ रहा है आपको, इसका रोटर भी दिखा देता हूँ, रोटर में कहीं भी कुछ कटा वाला भाग नहीं, देख लीजिए बिल्कुल ओके है, कहीं में कोई दिक्कत नहीं है। हमारा कोयल बिल्कुल ओके चल रहा है, लेकिन इसका प्रॉब्लम आ कहाँ से आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। देख लीजिए जब हम इस रोटर को लगाते हैं दोस्तों इसमें हल्का सा चाल आ जाता है, देख लीजिए ये हमारा हिलने लगता है, देख सकते हैं, थोड़ा कम कैमरा नज़दीक करो, ये हमारा ये मतलब चाल हो गया दोस्तों, हल्का हल्का हमारा ये जो रोटर है हमारा हिल रहा है, अपने जो घाट पे बैठा है उसमें हिल रहा है। तो इसका हिलने का कारण दोस्तों जो इसमें हमारा जो कोयल पे मैग्नेट बनता है तो इस रोटर को दोस्तों हिलाता है, वो वाइब्रेशन करता है, इसकी वजह से हमारा फैन आवाज़ करता है। तो इसको हमको झट से सोल्व करने के लिए इसका इस तरह से थोड़ा सा कपड़ा लेना पड़ेगा, तो दिखाता हूँ कपड़ा वो लगाना कहाँ पे आपको बताता हूँ। थोड़ा सा पहले इसको काट के हम छोटा सा कट पीस निकाल लेते हैं। और उसको लगाने का तरीका बताऊंगा दोस्तों, इस तरह से कोई भी फैन आए तो आप रिपेयर कर सकते हैं घर पे इजीली। इस तरह से हम एक छोटा सा कपड़ा का टुकड़ा ले लिए, इसको दोस्तों हम डबल कर लेंगे, इस तरह से हम डबल कर लेंगे और रोटर को उठाएंगे दोस्तों हम, और इसका कहीं पे भी एक इस वाले भाग में रख देंगे जहाँ पर हमारा रोटर बैठता है, उस पर इस तरह से पकड़ कर रखेंगे, थोड़ा नज़दीक करके देखो। उसके बाद हम इस रोटर को रखेंगे हम दोस्तों इसके ऊपर में रख देंगे, कपड़े के ऊपर पे, कपड़े में ऊपर में रखने के बाद हथौड़ी मार के इसको बैठा देंगे। तो ये हमारा फिक्स हो चुका है, देख लीजिए ये कहीं पे भी नहीं हिल रहा है,
थोड़ा सा और इसको कपड़ा वो नीचे करेंगे नहीं तो हमारा कहीं से टकराएगा तो फिर आवाज़ करेगा फैन। थोड़ा सा कट के हम इसको अलग कर देते हैं। इसको इस तरह से रख देंगे और इस रोटर को हम लगा कर कपड़े की मदद से टाइट कर देंगे हम। तो हमारा फैन का जो प्रॉब्लम है दोस्तों सोल्व हो जाए। देख लीजिए यहाँ पे हम लगा दिए, आपको दिख रहा होगा। उसके बाद हम इसको पैक करेंगे। बेरिंग में हमारा बिल्कुल ओके है दोस्तों। बेरिंग चेंज करने के बाद भी इस तरह से प्रॉब्लम आए, इसलिए हम आपको वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। इसको हम फटाफट क्या करेंगे, टाइट कर लेंगे। तीनों नट को फटाफट हम टाइट करने के बाद इसको ऑन करके आपको लाइव प्रूफ दिखाएंगे। इसको सही से जोड़ लेंगे। उसके बाद आपको दिखाता हूँ बिना लाइट दिए किस तरह आवाज़ करता है, लाइट देने के बाद ये फैन किस तरह से आवाज़ करता है। थोड़ा वीडियो फास्ट करेंगे दोस्तों, फटाफट इसको टाइट कर लेंगे। तो इसको हम दोस्तों फटाफट टाइट कर लिए हैं। अब इसको हम दोस्तों आपको चला के दिखाऊंगा। सर कैपेसिटर का पहले लगा देते हैं वायर को, क्लिप को। उसके बाद इसका कनेक्शन करके आपको चला के दिखाता हूँ इसमें और साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा है। इसका हम पहले रनिंग और स्टार्टिंग को कॉमन बना लेंगे। उसके बाद दोनों वायर को हम कैपेसिटर के साथ जोड़ देंगे, रनिंग और स्टार्टिंग का। उसके बाद एक रनिंग पे हम सप्लाई देंगे और एक कॉमन पे। इसके बाद इसको हम दोस्तों चेक करके दिखाएंगे आपको। देख लीजिए, तो इस बार आवाज़ नहीं आ रहा दोस्तों। आपको नज़दीक से दिखाता हूँ, कोई साउंड नहीं है। बंद करने के बाद भी कोई साउंड नहीं है। तो दिखाता हूँ, बंद कर दिया हम, कोई साउंड नहीं है। उसके बाद जोड़ने के बाद भी कोई साउंड नहीं आ रहा है। इस तरह से आप सोल्व कर सकते हैं प्रॉब्लम को। एक छोटी सी कपड़े की मदद से आप इस तरह का प्रॉब्लम जो आए आपके पास आप सोल्व कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए कोई दूसरी सी वीडियो मिलते है, तब तक बाय।